इसमें रोड आती है मोटी बीच में तो बैठने ये नहीं कट रहा ये दिखाई दो आपको अरे उस दिन मेरे ये वाला मूड नहीं था कि नहीं आज तो करवाना ही है। वो आए भी थी जल्दी में। ये बात बताऊं मैं कहता उस दिन जब तक मैंने इसका साउंड सुना नहीं था अभी लास्ट टाइम जब मैं गया था शोरूम तो वहाँ पर एक गाड़ी आ गई यही वाली इसकी गाड़ी में क्या लगता है वाले में वो तो फिर कस्टम एग्जॉस्ट ही आएंगे वो तो फिर अलग ही गड्ढा बहुत हो गई